वहीं वहीं लेके गया 7 दिन में हम लोग को वही कवर नहीं हुआ। इतना सारा वैष्णव का जगह है वहाँ पे। वो सब जो मेटेरियलिस्टिक जो जगह है ना वहाँ नहीं लेके गया है। देखने पहले एक बार गया हुआ कोणार्क टेम्पल गया हुआ था। Here is our boss. Very naughty. এই আমাদের নৌকা চললো কিসের উদ্দেশ্যে জানি না। এই দেখুন চলছে হ্যাঁ। Yeah, we are going to the Chandroday temple. As you can see, here is our boat. It will turn in right, I think. No, it is going straight. কেমন হবে কেন যাইব ওই সোজাই পার যাইব। না না হোক করো এটা বাটা মাই দিব তো হইলে কি তাইছে কম্প্রেসড হইলে তুই চিন্তা কর যদি এটা সাব ব্রাঞ্চই যদি অত ইয়ে হয় মানে হুগলি তো গঙ্গার পাড় হ্যাঁ। হুগলি না গঙ্গা জানে এটা ঠিক আছে হুগলি এটা গঙ্গার পাড় হ্যাঁ। এটা যত বড় হয় মেন গঙ্গা কত বড় হইব। वहाँ पे निकलता है क्या बोलता है मायापुर का टूरिस्ट का वो काउंटर है वो एक एक द्वीप में ना जैसे वो लोग लेके जाते हैं वो ज़्यादा लेते भी नहीं है 200-250 रुपये का लेते हैं। मैं पहले गया কইরা না ওটাও গেছে গিয়া वहाँ पे कीर्तन मेला चलता है तो गीता मेला फील्ड में बहुत अच्छा प्रोग्राम है। तो क्या करता हूँ अकेला होता था अब जाके अपना बैठ जाता हूँ दूसरा जगह रहता नहीं होता। हाँ वहाँ पे 6 से 5 बजे से 7 बजे वहाँ रहता हूँ। फिर बाद में वहाँ पे वो नगर संकीर्तन होता है फॉरेनर डिवोटीज लोग का 4 बजे से 4 से 6 उन लोग के साथ रहता हूँ। पूरा नगर संकीर्तन कर लेता हूँ। ওই দে ভাগীরথী करके এই वहाँ मेला ওই যে ভাগীরথী নদী ওই যে আখড়া নদী দেখলে নি ওই দিক থেকে নয়া মিলছে 3-4 जगह ही जाता हूँ मैं। सब जगह नहीं घूमता हूँ। जगन्नाथ मंदिर फिर बर्थ प्लेस चैतन्य महाप्रभु का राधा कुंड श्यामकुंड वो तो एक ही लाइन में हो जाता है। एक दिन का ही काम हाँ वो उस साइड में वो सब जाके फिर आ जाता हूँ। ज़्यादा नहीं घूमता हूँ मैं आराम से एक जगह रहता हूँ शांति से 3 दिन रिलैक्स होके चला जाता हूँ। यहाँ पे बॉर्डर विलेज बोल के जगह है। बॉर्डर विलेज बोल के जगह है अच्छा जगह है उसका पता करना है। ये वाला है काला राजा ये चलना का बात মনে হয় 5 টাকা বাঁচাইছি লাগে না উঠিয়া লঞ্চ না উঠিয়া কেন জানে হ্যাঁ কেনা আধা ঘন্টা আগে যাই মুগে প্লাস টাকা বাঁচলো কিছু ভিডিও কই नहीं यहाँ से भी दिखता है ऐसे अभी कुआसा है ना पूरा उसके वजह ওই যে দুইটা নদী ওই যে বর্ডার দুই নদীর যে জল আলাদা দেখে নি इधर बॉर्डर यहाँ देख सकते हैं ये बॉर्डर है इलाहाबाद
ये शायद भागीरथी होगा शायद। और ये देखिए बॉर्डर पानी का। ये झील होगी। वो औरंगा ट्रेवल्स उसमें होता है, आप उसमें कर लो, मैं ठीक रहेगा। दूर है। नहीं मैं तो मेरे को तो यहाँ लोकल जाना चाहता वो, और वो लोग और भी डीप लेके जाते हैं जैसे, मतलब मैं आपको वो बता दूँ तो आपको इजी हो जाएगा। वो तो हमारे जो डिवोटी नहीं आते, हाँ वो पूरा मैनेज कर देगा, बहुत कर देगा। सब तो फिर उससे मिलवा दूंगा, बहुत अच्छा जी। ये मंदिर में सेवा देता है। मेरा इससे लास्ट टाइम मुलाकात हुई थी उनसे, उन्होंने बुक करके दिया मेरे को। देखो लास्ट मंथ में इतनी भीड़ में भी करके दिया, बोला अपना जो कोई दी वो, तो आपके लिए मैं स्पेशल करूँगा, उसका चलता है वहाँ पे, उन्होंने करके दिया मेरे को। चीप एंड बेस्ट सोर्स 650 पर रेट में। बहुत सही हो गया। सेटिंग कर সামনে থাকলে রিক্সা ছিল। হ্যাঁ এটা লাগে হয়েছে।